नमस्कार दोस्तों। शाम के टाइम बॉडी को थोड़ी एनर्जी चाहिए होती है, इसलिए हम आज शाम के स्नैक के लिए मार्केट गए और चाय, ब्रेड, अंडा और हेल्थी ऑप्शंस जैसे चना और मूंग लेकर आए। घर आकर सबसे पहले हम फ्रेश चाय बनाते हैं ताकि थकान दूर हो और मन फ्रेश हो जाए। उसके बाद हम अपनी पसंद का स्नैक चूज करते हैं, या तो गरम गरम समोसा या पकोड़ा, या फिर हेल्थी ब्रेड ऑमलेट, या सिंपल बॉइल्ड चना या मूंग। ये सब स्नैक्स बॉडी को एनर्जी देते हैं और हेल्थी वेट गेन में मदद करते हैं। और दोस्तों, अगर आपने इस सीरीज के पहले वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन्हें ज़रूर देखें।